मैं हूँ खर्राटों का दानव। रात में मैं तुम्हारे गले को हिला हिला कर शोर मचाता हूँ और तुम्हारी नींद बर्बाद कर देता हूँ। अगर तुमने मुझे नहीं रोका तो मैं सांस को और भी मुश्किल बना दूंगा। मैं हूँ गर्म पानी और भाप की ताकत। मैं तुम्हारे गले को आराम दूंगा और सांस का रास्ता साफ कर दूंगा। मेरी भाप तुम्हारी सूजन को कम करेगी। मेरा गर्म पानी गले को नरम करेगा। देखा, अब सांस का रास्ता साफ है। खर्राटों की ताकत खत्म हो गई। अब तुम्हारी नींद होगी गहरी और आरामदायक। मैं खुद अपनी प्रॉब्लम सॉल्व किया। अगर आपको